पासिंग नहीं करो पाजी पाजी लुक पाजी इधर पाजी चलिए पाजी You know, I've been associated with WeConnect for quite some time, and you know, wherever they have gone, I think they've done phenomenally well. And you know, it's great that you know we have a platform which honors all the good work that people do, whatever they achieve. I think is very important to bring to the you know notice of every single individual, and they've been doing. Not only now, it's a great platform to be in Bombay, but otherwise also across the country they have done and they've recognized the talent, which is commendable. In your year, you have inspired so many people right from lockdown. Them ko aapne inspired kiya. How blessed do you feel from here? No, मुझे लगता है कि इससे ऊपर कुछ चीज़ नहीं है. You know, आप सब काम करते हैं, फिल्में करते हैं, बड़ी-बड़ी फिल्मों का हिस्सा बनते हैं. But I feel दुआएं जो होती हैं, उसमें बड़ी ताकत होती है. And it's always you know, you feel blessed to be a part of a world which has so many prayers for you. We are starting my home production for the next 1 week. So, thus say, in Punjab, we shooting in Chennai, then we shooting in Delhi and Bombay. So, yes, looking forward to this action film. Well, this is most awaited now because Sonu ji hamare sath already jude hue the international glory awards mein, and this is 3.2 global fame awards. Those are these ka sabse prestigious corporate award show hone ja raha hai abhi. Sonu ji pahunch gaye hain already, and people are from across all over India. Jo sare achievers hain hamara as WeConnect Star Events and Entertainment mein, ye kehna chahungi ki hamara bahut chhota sa prayas hai logo ke achievements ko honor karne ke liye, kyunki wo bahut बट दिस प्लेटफॉर्म गिव दम द रिकग्निशन. तो रिकग्निशन बहुत जरूरी होता है. सो ग्लोबल सर के बारे में क्या कहें, ही इज एन इंस्पिरेशन, ही इज अ रियल लाइफ हीरो. एंड फिल्मों में विलन है बट एक्चुअली में रियल लाइफ हीरो है. एंड काम सोसाइटी में चेंज लाने के लिए बहुत लोग करते हैं, बट एक्चुअली सर जेनरली बहुत टाइम एंड एफर्ट डाल के ये काम कर रहे हो, कंटिन्यूसली कर रहे हैं. कुछ लोग करते हैं, थोड़े दिन में रुक जाते हैं, बट ही इज कंटिन्यूसली डूइंग दैट. सो इट्स एन इंस्पिरेशन टू ऑल ऑफ अस एज एन इंडिविजुअल्स, एज एन ह्यूमन बीइंग्स. सो Recently, you had the biggest plate of biryani, which you posted on social media, and people loved it. Tell us something about the post. How was the response from the people? It was phenomenal, like I said. You know, I'm full vegetarian, but जब आप नाम में biryani नहीं होते, तब एक बड़ा मुश्किल से होता है. You know, आप full vegetarian, but I think the thought कि इधर बड़ा entertainment भी बड़ी होनी चाहिए, so that's what they need. It's so nice of them. I don't know whether it really deserves this or not, but I think the BBS award is that makes your belief stronger. Yes. You have to keep on doing good work, and I think that's the best part. And you always post something different. मैं देख रहा था हाल ही में ऐसी आपके नाम पे रेस्टोरेंट खोले गए. How blessed you feel आपके नाम में इतने सारे रेस्टोरेंट खुल जाते हैं. आज टू बी वेरी ऑनेस्ट, आपके घर के बाहर इतनी लंबी भीड़ लग जाती है, इतने लोगों की मदद आपने की अब तक, किस तरह की फीलिंग होती है सबकी मदद करने के बाद सर? मुझे लगता है जहाँ पर उम्मीद होती है वहाँ पर लोग पहुँचते हैं, और मेरी कोशिश करना बड़ा इम्पोर्टेंट है. मैं कोशिश करता हूँ, मुझे पता है कि अकेले में बहुत कुछ नहीं कर सकता, बट जितना भी करूँगा कोशिश करूँगा. यहाँ पे सामने यहाँ देखो सामने सामने आपके बिल्कुल सामने कल सेंटर लो. यहाँ देखो बस आगे आगे राइट में बस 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 थोड़ा इधर बस बस कैमरा लो कैमरा लो. मैम सामने अरे लाइट लाइट नहीं है यार. Yeah.
अगला घूम लेके हट। कैसे हो? चलिए आकांक्षा जी आइए, स्लो स्लो। अरे पीछे हट ना, यार ये बड़ा ही
पेचीदा कैटेगरी है फैशन आइकन के लिए, सच में समझ में नहीं आया कि फैशन आइकन में क्या होता है। आई लाइक व्हाट आई वेयर, आई एम कंफर्टेबल व्हाट आई वेयर एंड आई एम गेटिंग अवार्डेड फॉर दैट इज माय पॉइंट। आई थिंक आई गेटिंग दिस आई एम कंपनी से फैशन सेंस की बात करता हूं, आई गॉट माय फैशन सेंस फ्रॉम माय फादर, डैड को डेडिकेट कर दिया। मुझे बहुत मज़ा आता है, बहुत किक मिलती है जब मैं फर्स्ट ऑफ अ काइंड चीज़ें करता हूँ। इंडिया की पहली डांस रियलिटी, इंडिया का पहला डांस रियलिटी शो मैंने जीता, इंडिया की पहली डांस फिल्म, पहली फिल्म जो एक आईफोन पे शूट हुई वो एक एक नंबर अच्छा लगता है। आई थिंक कहते हैं ना द पावर इज इन द फॉर्म ऑफ हैंड। आज की डेट में मुझे लगता है कोई भी हमारा नौजवान घर पर बैठे ये बोल सकता है कि यार मेरे पास अपॉर्चुनिटीज नहीं आए। यू हैव योर ओन अपॉर्चुनिटीज, यू हैव द पावर इन द फॉर्म ऑफ योर हैंड, डोंट बी लेजी। मैं यही बोलूँ और गलत में मत पा लूँ, गो आउट देयर, वर्क हार्ड एंड यू कैन अचीव ड्रीम्स लाइक ऑल ऑफ अस। सर मैं किस तरह से फील करती हूँ जिस तरह आपने सब सिखाया मुझे और डांस रियलिटी पहला डांस मजी भी अपर था, हाउ प्लेस यू फील? यार क्या है ना, मैं आज भी लोगों को यही बोलता हूँ कि मैंने कभी भी अपने आप को इंडिया का बेस्ट डांसर नहीं माना। आई वॉज नेवर इंडियाज बेस्ट डांसर, आई वॉज इंडियाज फेवरेट डांसर। तो आई फील वेरी ब्लेस्ड कि लोगों का इतना प्यार आज भी मिलता रहा है, मिलता जा रहा है एंड वेरी ओवर। और मैं मेरी पूरी कोशिश है कि मैं जितना प्यार हो सके अपनी तरफ से उतना लोग में बांट पाऊँ, उतना लाइफ में का डिफरेंस। A lot of exciting projects on the way. Everything's gonna be one number, so everything's gonna be the best. So watch out for it. And thank you so much. India is the world leader. Yes. Excuse me, Dada. अरे यार कौन ही है रोल? हाँ रोल। सो मानिए सीधा सवाल पूछता हूँ आपसे, कितनी और कैबिनेट बनाना पड़ेगा बिग बॉस के बाद? आई ऑलवेज सी यू गेटिंग और कितना न्यू कैबिनेट बनाया है आपको? मेरे पापा ने ना ऑनेस्टली बोलो एक वाइट कलर का बड़ा सा ऐसे कैबिनेट ऊपर बनाया है, तो जितने अवार्ड आते हैं एक एक अवार्ड पूछे जाते रहते हैं। तो बेसिकली कुछ अवार्ड तो मेरे बेड के अंदर, बट आई वॉन्टेड, मतलब मेरे स्कूल में ना कभी भी नहीं क्लियर होती थी यार, एक अवार्ड नहीं मिल रहा था मुझे, स्पोर्ट्स में भी नहीं मिल रहा था, तो एक छोटू सा सिल्वर पे मुझे बड़ी खुशी होती थी, एक मेरे घर में टंगा हुआ है। बट आई थिंक इसके बाद मुझे जितने अवार्ड्स मिले मुझे ऐसा अनबिलीवेबल लगता है कभी कभी, बट मैं खुश हो जाती हूँ। Fashion diva female is my category and I'm very happy. I think it never planned ki mujhe kabhi fashion milega, because aap log hamesha dekhenge whatever I wear it with the very simplicity and natural look jahan pe maanya dikhe, rather than you know ek Miss India wala vibe na aaye, so that people can connect ki wo itne simple ho ke agar wahan hai to hum bhi kyun nahi ja sakte. Last time apne form ko dedicate kiya tha सलमान भाई ये मेरे पापा को डेडिकेट करूँगी आज, क्योंकि आज मैं उदयपुर से आ रही थी एंड आई वॉज कम्प्लीटली टायर्ड, मैं पूरी डेड थी, मतलब इमेजिन मैंने सिर्फ बॉटम चेंज किया, मेरा हेयर वही था। ही टोल्ड मी बेटा लाइफ में ये अपॉर्चुनिटी ना बहुत कम लोगों को मिलती है, तो कभी भी हार और थकना नहीं चाहिए, जाओ
करो, वहाँ पहुँचो, अवार्ड लो, क्योंकि जो ये अवार्ड शो ऑर्गेनाइज कर रहे हैं उनकी अपनी मेहनत होती है, उनके लिए जाओ. तो आई थिंक एंड थैंक्स टू माई मैनेजर, शी हेल्प मी टू रीच हियर. एक्चुअली मैं पहुँचने वाली भी मतलब नहीं पहुँच पाती, बट थैंक्स टू हर आई एम हियर. आई थिंक जब हम वो चीज़ जीतते हैं ना, तो दैट इज़ द राइट मोमेंट टू कैश एवरीथिंग. यू नो मेहनत उसी टाइम पे लगती है, क्योंकि जब एक बार मेमोरी बड़ी छोटी होती है लोगों की, तो एक जब वो समय रहता है ना, उसमें आपको मेहनत करनी होती है कि आपको और लोग चाहते हैं. एंड ही इज डूइंग द राइट थिंग आई थिंक. यू नो आप मीडिया एंड एवरीथिंग विल कैप्चर व्हेन ही विल बी मोर सक्सेसफुल, वरना फिर हम एक ही टैग पे रुक जाते हैं ना कि बिग बॉस में ही वॉन्ट्स टू डू समथिंग एल्स. एंड आई सपोर्ट हिम. आई थिंक parties mein aana is not important as I think working and working hard. So he's doing that thing. And I was going to talk to you aa rahe hain, kafi sari charcha hoti hai, aapke naam bhi kafi aate hain. Mujhe kyun nahi dikh rahe hai, so mere ko sach mein aap kya kehna chahoge, kitni sachchai hai, aapke fans dikhna chahte hain, to be very honest. Acha aap bata rahe ho. Honestly mujhe abhi koi aisa offer nahi aaya hai, बट अगर ऐसा कुछ आता है तो मैं डेफिनेटली सेकेंड थॉट या सोचूंगी उसके बारे में. देर इज नो सेकेंड थॉट एक्चुअली, बट मैं अपना पूरा जोर लगाऊंगी सोचने के लिए कि मुझे करना चाहिए या नहीं. बट अभी तक मुझे कोई ऑफर नहीं है, तो आई विल नॉट लाई कि नहीं नहीं ऐसा कुछ. जब भी आएगा आप सबको पता चलेगा. एक्टिंग मैंने बीच में जब मैंने अब काफी को अनाउंस किया था कि आप स्टार्टिंग एज वेल, तो मेरा तो हमेशा चलता रहता है, क्योंकि मुझे पता है कि जब आप नॉलेजेबल रहते हो तो आपकी पर्सनालिटी में वीक रहता है. एंड दैट्स व्हाट आई ऑलवेज फॉन्ड ऑफ. बट मेरा फोकस एक्टिंग है, मैं मेहनत कर रही हूँ उसके लिए. एक्टिंग प्रोजेक्ट्स कभी भी ऐसे आए, क्योंकि मुझे अब पता है कि अब ग्लैमरस फेस से ज़्यादा एक्टिंग इज़ मोर इम्पॉर्टेंट. तो मैं अपने क्राफ्ट में बहुत ज़्यादा काम कर रही हूँ. आई थिंक मैं 2 साल से अपने क्राफ्ट में काम कर रही हूँ. तो जिस दिन राइट अपॉर्चुनिटी होगी, कभी भगवान ने मेरे झूले में मेरे कर्म का फल दे दिया, तो आई थिंक आप सबको पता चल जाएगा. ओह ये गॉट बी राइट मैन. मैंने ऐसे मतलब मान्या वॉन्ट्स एवरीथिंग. आई मीन मुझे सब चाहिए, मेरे को एक ही चीज़ नहीं चाहिए. तो अगर जो भी अपॉर्चुनिटी आती है ना गाइस, मैं कभी ना नहीं बोलती. पैसे का ये सब वो सब तो लेटर पार्ट होता है, बट आई थिंक जब आपके दरवाजे पे कोई अपॉर्चुनिटी खटखट करती है ना, तो दरवाज़ा खोल देना चाहिए. एंड दैट इज़ द राइट थिंग. तो आई थिंक आई एम जस्ट वेटिंग फॉर द राइट अपॉर्चुनिटी. रियलिटी हो, मूवी हो, टीवी हो, आई वुड लव टू गिव माय चांस फॉर श्योर. थैंक यू थैंक यू थैंक यू. और कोई क्वेश्चन है? कोई क्वेश्चन? अच्छा प्लीज पैन द कैमरा ऑन हिम. अरे पीछे आओ ना यार. श्री जी थोड़ा सा बस. और लुक इधर कैमरे में देखो. कैमरा इधर है, बच्चा है, वो बच्चा है, कैमरा इधर है. इधर भी ये कैमरा थोड़ा पीछे लो ना, लाइट आ रहा है यार तुम्हारा. अभी विदाउट अवार्ड ले लेते हैं, एक चीज आया ना जब एंटर की जमीन पहले. अच्छा जाओ अभी सपोज में आ रही हूं. सिमरन जी अभी कैमरे में देखिए. सिमरन जी नहीं है यार, श्री जीता जी. सिमरन आगे आ जाए कैमरे में देख.
सिमरन जी इधर देखिए ना अभी बाइट कर ये होता है लेट आना नाम भूल गया से सिमरन जी सिंजीदा जी कितने एक्साइटेड हो अवार्ड के लिए बहुत ज्यादा मम्मी तो वो पूछ रहे कितने एक्साइटेड हो आप अवार्ड के लिए अवार्ड मिलके क्या फील हो रहा है मैं फुल हो जा रही है मम्मी ज़्यादा एक्साइटेड है बट ऑब्वियसली बहुत खुशी हो रही है इन द कैटेगरी ऑफ मोस्ट स्टाइलिश एक्ट्रेस सो आई एम वेरी वेरी हैप्पी या मोस्ट स्टाइलिश एक्ट्रेस जो बोलते हुए मैं पंबल का गई कैमरा लुक काफ़ी सारे अवार्ड्स आपको मिल रहे हैं तो और ज़्यादा अलमारी बन रही है कि क्या कुछ आप बोलना चाहोगे मैं बहुत खुश हूँ मैं बहुत ग्रेटफुल हूँ कि आप सबका इतना ज़्यादा प्यार मिल रहा है सपोर्ट मिल रहा है तो ऑनेस्टली मैं बहुत ज़्यादा ग्रेटफुल हूँ एक कैबिनेट बनाने का सोच रही हूँ बहुत जल्दी एक ग्लास कैबिनेट बनाएंगे और ऐसे ही अवार्ड्स मिलते रहे ऑफकोर्स वर्क फ्रंट में भी बदलाव नजर आ रहा है एज इन आई एम गेटिंग मोर ऑफर्स मोर अपॉर्चुनिटीज बट आई एम वेटिंग फॉर द राइट अपॉर्चुनिटी राइट ऑफर अप टिल नाउ बहुत सारे ऑफर्स आए हैं बट द राइट लाइक द राइट कैरेक्टर शुड कम नो आई एम ऑलवेज मतलब मेरा हमेशा से ऐसे होता है कि मैं बहुत एक्सेप्टिंग हूँ जो रोल में दम है दमदार रोल है चाहे वो OTT हो चाहे वो TV शो हो बिकॉज आई ऑल्सो लव प्लेइंग कैरेक्टर्स इन TV शो आई हैव प्लेड सो मेनी कैरेक्टर्स इन ऑन TV या कोई रियलिटी शो है फॉर एवरीथिंग आई एम ओपन राइट नाउ लॉकअप टू भी आने वाला है क्या क्या लगता है आपको देख पाएंगे फैंस को क्या मैं यही कहना चाहूँगी कि शायद बिग बॉस 17 में आप लोग वापस से मुझे देख सकते हैं बट लॉकअप 2 अभी इतना जल्दी निकलते ही मुझे वापस से अंदर नहीं जाना है थोड़े दिन बाहर का सांस लेना है खुली हवा में जीना है शादी की खुशखबरी अच्छा है 1 जुलाई को हो रही है शादी बहुत चलाक ब्रो 1 जुलाई ऑफकोर्स आप सबको बुलाऊंगी मैं आप आना चाहिए हाँ लेकिन आना पड़ेगा सबको आना पड़ेगा आप बोलिए हर जगह पे जर्मनी गोवा जहाँ जाके शादी करेंगे एक बार में नहीं होगा दो बार शादी होने वाली है दो बार शादी हो रही है पर एक ही इंसान के साथ वो क्लैरिफाई कर दी आप लोगों को आना ही पड़ेगा अगर आप लोगों ने आज वेट किया तो इतना मैं आप लोगों पे कॉन्फिडेंट हूँ कि आप लोग आओगे इम्प्रेशन खराब होता है थैंक यू सो मच थैंक यू विजुअल्स लेना है नहीं डन